हेलो गैस, आज हम लोग को बताएं कि आप लोग नो कॉपीराइट म्यूजिक कहाँ से ले सकते हैं, कैसे ले सकते हैं, कहाँ डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि किसी का म्यूजिक लेने से, डाउनलोड करने से कॉपीराइट का क्लेम आ जाता है और आपका उस पर वीडियो पर भी असर पड़ता है, चैनल पर भी। तो आज हम लोग सीखेंगे कि कहाँ से हम लोग नो कॉपीराइट म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हम लोग चैनल को सपोर्ट करिए, प्यार दीजिए। और अभी चलिए हम लोग चलते हैं अपने प्ले स्टोर पर, उसके बाद दिखाते हैं डाउनलोड कैसे होता है। सर्च करेंगे नेगेटिव कॉमेडी साउंड इफेक्ट। ये देखिए इतना सारा आ गया है। तो यहाँ हम लोग को, यहाँ पर इसमें ये हम लोग को डाउनलोड करना है। यहाँ चलते हैं, इसे इंस्टॉल करते हैं। ये देखिए गैस इंस्टॉल हो रहा है। ये देखिए गैस इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग इसे ओपन करते हैं। ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इफेक्ट आएगा। और ये देखें, यहाँ से आपको हर तरह का साउंड आपको यहाँ से मिल जाएगा। नो कॉपीराइट सब म्यूजिक है, तो आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखें, एक डाउनलोड करता हूँ, पहले सुनते हैं। डाउनलोड करना है। चलते हैं अपने फाइल में, तब यहाँ आपको मिलेगा देखने के लिए। देखिए यहाँ डाउनलोड हो चुका है। ये देखिए डाउनलोड हो चुका है गैस। तो आई होप आप लोग का वीडियो अच्छा लगा होगा गैस। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।